डे 3 एट श्रीलंका और ये बारिश हो रही है। हम जा रहे हैं यहाँ से कड़ुआ से कोलंबो। कल सवेरे की फ़्लाइट है। देखते बीच में एलिफेंट वगैरह देखेंगे तो देखते क्या होता है क्या नहीं। पीने वाला एलिफेंट ऑर्फनेज में आपका स्वागत है। गाइड टूर फॉर गाइड पीने वाला एलिफेंट हाथी की हड्डियाँ। हाथी को नहलाते हाथी हाथी। बेबी एलिफेंट। क्यूट सा जंबो सर्कस का जंबो। जंबो द क्लाइंबर, रॉक क्लाइंबर है जंबो द रॉक क्लाइंबर। और ये हर एक ग्रुप का हाथी है। चल आतमध्ये Come on, the rock climber jumbo. Rock climber jumbo, come on. उसको ये नहीं मिल रहा है यार, फुटिंग कहाँ रखे। The rock climber. करतब दिखा रहा है, भतीरा है ना, करतब दिखा रहा है। दूसरा वाला पैर पीछे का कहाँ रखना समझ नहीं आ रहा। क्या रखूँ मैं? क्या रखूँ मैं? भाई बचाने को उसने वहाँ पढ़ लिया। ये रक्षक आ गया, रक्षक हाथी एलिफेंट रक्षक। ये थोड़ा एजेड लग रहा है। कर दिया भाई, कर दिया। ये निकल के आया रॉक क्लाइंबर। इसने आखिरकार पड़ाव पार कर लिया। दूसरा ही देखिए स्मार्ट है ना, इसीलिए ज़्यादा अच्छा लगता है। वो साइड से आ गया। अरे अफ्रीकन हाथी इससे बड़े रहते हैं। सब बोल रहे हैं वही स्मार्ट है, वही स्मार्ट है। देखो उसको बुली करके भेज दिया वो आज। ज़रा बढ़िया अपना कैट वॉक करते हुए ये आ गया, भतीरा से मिलने आ गया ये। आजा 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 बेबी, बेबी आजा भाई, ये मिलने आ गया हमसे। सेल्फी लेना इनके साथ में लेना। भगा डाला यार एलिफेंट, सेल्फी के चक्कर में ही रह गया है। फायदा भगते हुआ है। नहीं बोला इतना पैसा नहीं दिया इनने ज़्यादा पैसा नहीं दिया है, तू ज़्यादा होशियारी मत मार। हो अंदर महावत बोलते। महावत उनके हाथ में जो अंकुश मस्त प्यार करने आ गया था भतीरा के लिए। भतीरा से प्यार करने आ गया, भतीरा की मन्नत पूरी कर रहा था।
और उसको हानि है। भाई का लग रहा है भाई पिक्चर में। हाँ, ये दूसरा है ना? वही वही वही। ये भी ना क्या वो है, ट्विंस है बोल रहे हो? ये दोनों स्मॉलर वन, ये स्मॉलर, yes baby, दोनों ट्विंस है बोल रहे दे 2 year old। ट्विंस है, ट्विंस। वो आ गया, हत्ती आ गया सबका बाप। 2 years old। इन सबका पिताजी आ गया। सारा मर्द मुझे देंगे तो नहीं। हमें वो नहला रहा था ना वहाँ पे। आगे रे मैं बोल पप्पा आया तो अंदर भाग गया ये। मुझे ना माउंटेन कितना बड़ा है ये। ये फीमेल है, वो मेल है भाई। बच्चों को प्यार करते हुए। ऑर्फनेज ऑफ एलिफेंट। फैमिली ऑफ बेबी एलिफेंट्स। कर दांत वाला हाथी दिखी गया। इसके दांत मस्त चल रही है। महावत हत्ती के टूल्स। महावत के टूल्स। चक्कू। माहुत एंड टूल्स। चल तो अंकुश बोलते हो, तू बोला था। ठीक है भाई, ये 71 है। का भी अलाइव है। हाँ 73 बॉर्न का भी अलाइव है। पायनियर्स ऑफ एलिफेंट। सबसे नीचे पुराने पुराने हत्ती। लीडर ऑफ द हर्ड इज मैथिली मथाली। मेकिंग ऑफ श्रीलंकन लोकल फूड कोत्तू। वेज नॉन वेज में दोनों में अवेलेबल रहता है। टेस्ट अच्छा है, मस्ट ट्राई इन श्रीलंका।